So hey guys, this is Chetan and you are watching TechNet India guys। तो यार गाइस, हम सब जानते हैं कि यार एक जो बीमारी है चाइना में बहुत ज़्यादा मतलब फैल रही है। लाइक वो वायरस को फैल रहा है, तो कोरोना वायरस करके कुछ फैल रहा है। तो यार गाइस, इस वजह से जो हमारा पीसी मार्केट जो है उस पर इफेक्ट पड़ने वाला है गाइस। जी हाँ गाइस, आप सही समझ रहे हैं। अब जो पीसी पार्ट्स जो बन के आने वाले हैं लाइक वो एक्सपेंसिव होने वाले हैं, क्योंकि जो हमारे जो सारे पीसी पार्ट्स जो हैं वो चाइना में बनते हैं। लाइक जो हमारे रैम्स हो गई, जो भी अदर थिंग्स हो गए, वो सारे जो हैं हमारे चाइना में बनते हैं। तो अब क्या हो गया दिक्कत कि चाइना मैन्युफैक्चरिंग बंद हो गई है गाइस। तो यार गाइस, मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आपको अपना पीसी बिल्ड अभी करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो यार इस वीडियो को पूरा देखिएगा अंत तक। मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताऊंगा कि किस वजह से प्राइसेस इंक्रीज़ हो रहे हैं, कौन से प्राइस कितना इंक्रीज़ हो सकता है, कितना किस प्राइस में इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो यार इस वीडियो को पूरा देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करें। तो गाइस, जैसे कि हम सब जानते हैं कि यार पास्ट फ्यू डेज में लाइक काफ़ी जो ये वायरस की जो है खबर आने वाली, इस वजह से जो टेक्नोलॉजी के मार्केट में भी काफ़ी असर उसका अब दिख रहा है धीरे धीरे। लाइक चाइना में काफ़ी लोगों ने जो अपने मैन्युफैक्चर कंपनीज है वो शट डाउन कर दिए है कुछ लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए, और इसका सीधा असर आ रहा है पीसी मार्केट पे, पीसी मार्केटिंग पे इसका सीधा असर आ रहा है। वो इस वजह से आ रहा है क्योंकि लाइक जो हमारे मदरबोर्ड्स होते हैं वो मदरबोर्ड्स भी हमारे चाइना मैन्युफैक्चर होते हैं, हमारे रैम्स जो है वो चाइना मैन्युफैक्चर होती है, हमारे CPU से लेके GPU से लेके PSUs तक हमारे चाइना में मैन्युफैक्चर होते हैं। लाइक मैन्युफैक्चरिंग के लिए आप जानते ही हो कि चाइना कितना बड़ा डिपार्टमेंट है चाइना में पूरा मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो इस वायरस की वजह से जो है वो अब मैन्युफैक्चरिंग में अब जो है वो दिक्कत आने लगी। और ऑब्वियसली अगर मैन्युफैक्चर कम होगा और उसके मार्केट में डिमांड ज़्यादा होगी तो ऑब्वियसली उसकी जो प्राइस है वो लेस हो जाएगी, मतलब बढ़ जाएगी। उसकी जो प्राइस है वो बढ़ जाएगी मार्केट में। आप सब ये जानते हैं उसकी प्राइसिंग बढ़ जाएगी मार्केट में। अब प्राइसिंग किसकी कितनी बढ़ेगी मैं आपको बता देता हूँ। लाइक जो हमारे मदरबोर्ड्स जो हैं, जो 6-7 का मदरबोर्ड आएगा वो आपको मदरबोर्ड लाइक 10,000 में मिलेगा। रैम की जो प्राइजेस जो रहती हैं 6-7 हज़ार की, आप 16 GB रैम लेते हैं लाइक 2 स्टिक्स, वो हो जाएगी लाइक 10-11 हज़ार रुपये, इतना उसकी इंक्रीमेंट आ सकता है प्राइस में। देन आप ग्राफिक कार्ड्स, आपकी CPU, इन सब में कम से कम 4 से 5 हज़ार रुपये तक का फ़र्क आ सकता है। लाइक आप एक अगर Ryzen 7 अगर लेते हैं 18-19,000 में सेकंड जनरेशन का, तो वो आपको लाइक हल्का सा इंक्रीमेंट उसमें देखने को मिल जाएगा। अगर जो नया स्टॉक जो मंगाएगा उसमें आपको थोड़ा सा इंक्रीमेंट देखने को मिल जाएगा। उसमें आपको 3-4 हज़ार महंगा हो जाएगा कुछ टाइम पीरियड के लिए, लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए। तो अभी जो है फिलहाल है, अभी मार्केट सस्ता है। टिल इस महीने, फैब के महीने में मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस महीने तो मार्केट सस्ता है पूरा। पर मुझे लग रहा है कि मार्च 15 के बाद जब नया स्टॉक आएगा बिकने के बाद, लाइक नेहरू प्लेस जैसी बड़ी मार्केट में आप देख सकते हैं स्टॉक खत्म होने के बाद जो नेक्स्ट स्टॉक आएगा वो महंगा आएगा, और उस वो महंगे स्टॉक की वजह से सीधा कस्टमर्स के लिए दिक्कत आएगी क्योंकि वो पार्ट जो है महंगे हो जाएंगे। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा, अगर आप अभी पीसी बिल्ड कर रहे हैं इसी महीने लाइक मार्च 15 से पहले अगर आप पीसी बिल्ड करते हैं तो यार गाइस आपको सस्ता पड़ेगा पीसी बिल्ड। मतलब अभी प्राइसेस भी बहुत सही प्राइसेस चल रही है, सारी चीज़ों के सही प्राइसेस चल रही है। Ryzen 3rd जनरेशन की भी काफ़ी अच्छी प्राइसिंग चल रही है, अभी बहुत स्टेबल प्राइसिंग है। ग्राफिक्स कार्ड की भी बहुत स्टेबल है, रैम्स भी बहुत सस्ती मिल रही है। आप अभी इस मंथ आप अपना पीसी बिल्ड कर सकते हैं गाइस। मैं आपको आई बटन लिंक भी दे दूंगा अगर आपको 60,000 का पीसी बिल्ड करना है, और नीचे लिंक और दे दूंगा अगर आपको 30-40,000 का इनका पीसी बिल्ड करना है। तो मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, और मैं Ryzen 3rd जनरेशन के भी अमेजॉन लिंक नीचे दे दूंगा, एफिलिएटेड है गाइस। इससे चैनल को सपोर्ट मिलेगा, तो प्लीज़ वहाँ से जाके बाई कीजिएगा। और आप अगर और कोई अदर चीज़ भी आपको अमेजॉन से बाई करनी है तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा, एफिलिएटेड, इससे चैनल को सपोर्ट मिलेगा। तो यार गाइस, आज का जो वीडियो था इतना ही था। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।